बताएंगे आप? ये जी स्पाइसी चीज़ बर्गर है मैकडोनल्ड की तरफ से, और साइज़ इसका बड़ा नॉर्मल है, ठीक है। टेस्ट बहुत अच्छा है, डील ये बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आप ऐप कर लेंगे तो ये आपको 125 रुपीज़ में मिलेगा प्लस ड्रिंक। फ्राइज़ ऐड करवाने पड़ेंगे एक्स्ट्रा आपको। और अभी ये पूरा फिनिश कर लें, फिर आपको एक डिटेल रिव्यू देंगे इसके बारे में।